नमस्कार दोस्तों, मैं रविंदर वर्मा हमारे लोकप्रिय चैनल आयुर्वेदिक खजाना में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से हम आपको वो सारी जानकारी देते हैं जो शायद आप नहीं जानते। जी हाँ, कुछ ऐसे घरेलू और आयुर्वेदिक चीजें हैं जो हमेशा आपके आसपास होती हैं, लेकिन किस प्रकार आपके शरीर के लिए लाभदायक है, यही जानकारी देता है हमारा ये चैनल आयुर्वेदिक खजाना। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि बलगम वाली खांसी से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं। ये खांसी ज़्यादातर 45 से 60 साल के उम्र के व्यक्ति को होती है। मैंने देखा है कि इस उम्र के लोग वैसे भी शारीरिक रूप से कमज़ोर होते हैं, ऊपर से ये जानलेवा खांसी उसकी परेशानी को और बढ़ा देती है। ऐसे में वो और उनके परिवार के लोग भी काफ़ी परेशान रहते हैं। कोई इनके खांसने से परेशान है तो कोई उनके इलाज को लेकर चिंतित है। ऐसे में आप इस परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं सिर्फ अपने घरेलू उपचार से। तो मैं बताने जा रहा हूँ कि आप खांसी के लिए क्या करें। अदरक तो आप अच्छी तरह से जानते ही हैं और बहुत ही आसानी से मिल भी जाती है और साथ ही बहुत ही बीमारियों का सफाया भी करती है। आप थोड़ी सी अदरक लें और उसे पीसकर किसी साफ कपड़े से निचोड़कर उसका रस छान लें और उस रस को दिन में 3 बार चाटने से बलगम वाली खांसी 3 से 4 दिन में ख़त्म हो जाती है। और अगर बच्चों को ये खांसी आती है और बच्चे परेशान हैं तो सिर्फ उंगली में अदरक का रस लगाएं और दिन में 3 बार चटा दें। 2-3 दिन में बच्चे की खांसी गायब हो जाएगी। और अदरक के और भी फायदे हैं, जैसे नंबर 1 नज़ला और जुखाम से छुटकारा, नंबर 2 बुढ़ापे में आने वाली हर प्रकार की खांसी से छुटकारा, नंबर 3 श्वास प्रणाली भूख न लगना, अंडकोश के जैसे रोग उदर रोग में लाभकारी, नंबर 4 गला बैठ जाने में फायदेमंद। लेकिन याद रहे, अदरक का उपयोग करते समय दही, बर्फ, केला, चावल जैसी ठंडी चीज़ें ना खाएं। आपको जल्दी ही इसका असर दिखेगा। बाकी हम आपके स्वास्थ्य जीवन की हमेशा कामना करते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हमारी आगे आने वाली सभी वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। धन्यवाद।